अस्सलाम वालेकुम। अब हम जो है ऑस्कल्टेशन करने लगे हैं फॉर एब नॉर्मल हार्ट साउंड्स। नॉर्मल हार्ट साउंड्स की हमने अपलोड कर दी है और उसमें भी आपने सारे जो है वो स्टेप्स पूरे करने हैं। हैंड वॉश अपने करने हैं, कंसेंट लेना है और एक्सपोज करानी चेस्ट को, ठीक है। फिर यहाँ पे आपने इसको पहनना है और डायफ्राम जो है वो हाई पिच वॉइसेस के लिए और ये बेल लो पिच। तो एयोर्टिक स्टेनोसिस के लिए आपने जो है वो नेक के रीजन पे राइट साइड पे आपने इस तरह रखना है, फिर लेफ्ट पे लेके जाना है फॉर एनी रेडिएशन इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर इज ऑफन हियर्ड इन एयोर्टिक स्टेनोसिस लेफ्ट साइड नेक के रीजन। फिर आपने जो है वो यहाँ पे रखना है, अबाउट थर्ड तक जाती है एयोर्टिक, ये हमारे आएगा रिगर्जिटेशन मर्मर्स के लिए और एयोर्टिक मर्मर्स। इसको फिर इस तरह करके अब आप जो है वो सांस में बाहर निकाल लें, अब नॉर्मल नहीं। तो एक्सपायरेशन में ये मर्मर्स ज़्यादा आएंगे, एयोर्टिक मर्मर्स। फिर आपने जो है इस बेल एपेक्स पे रखनी है, ठीक है, और फिर दोबारा और ऐसे टिल्ट करवा देना। अब सांस में, ये हमारे मिट्रल मर्मर्स के लिए। फिर आपने जो है वो यहाँ पे रखना है दोबारा, फिर आपने जो है वो एक्सला के रीजन में ले जाना है। तो ये हमारे एक्सपायरेशन में मिट्रल मर्मर्स भी ज़्यादा सुनाई देंगे और ये हमारे सारे मर्मर्स चेक करने के थे। यहाँ पे एयोर्टिक रिगर्जिटेशन जो कि एक्सपायरेशन में ज़्यादा लाउडर सुनाई देगा, यहाँ पे मिट्रल रिगर्जिटेशन और यहाँ पे एयोर्टिक स्टेनोसिस वगैरह के मर्मर्स आएंगे। थैंक यू सो मच।